एक छोटे से गांव में रमेश नाम का एक दुकानदार था। उसकी एक छोटी सी किराने की दुकान थी, जहां वह हर दिन अपने ग्राहकों को मुस्कुराकर सामान बेचता था। उसके पास एक प्यारा सा तोता भी था, जिसका नाम मिट्ठू था। रमेश उससे बहुत प्यार करता था और अक्सर उससे बातें करता था। एक दिन रमेश ने दुकान पर नया माल रखा, बिस्कुट और ड्राई फ्रूट्स। जब रमेश कुछ काम के लिए बाहर गया, तब मिट्ठू ने मौका देखकर पैकेट फाड़ दिया और बिस्कुट खाने लगा। जब रमेश वापस आया, तो उसने देखा कि उसके नए उत्पाद खत्म हो गए हैं। गुस्से में उसने मिट्ठू पर चिल्लाया और उसे डंडे से डांट दिया। मिट्ठू उड़कर छत पर चला गया और बोलना बंद कर दिया। अगले दिन पुलिस आई और रमेश को पकड़ कर ले गई। पता चला, किसी ने सोचा कि उसने मिट्ठू को नुकसान पहुंचाया है, जो पशु अत्याचार के दायरे में आता है। रमेश ने जेल में अपनी गलती समझी। कुछ दिन बाद जब वह वापस आया, तो मिट्ठू उसके कंधे पर बैठ गया और बोला, अब गुस्सा मत करना। रमेश हौंस पड़ा और कहा, कभी नहीं मिट्ठू। उस दिन के बाद दोनों फिर से अच्छे दोस्त बन गए।